MD Junaid, please pick up the phone. हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट और आपका दोस्त इंटर्न प्रिंसिपल। तो दोस्तों मैं आपके लिए कोई न्यू इंटर्न वीडियो लेके आ चुका हूँ। दोस्तों मेरे को कमेंट आता है MD जुनैद नाम का इंटर्न बनाना, तो मैं MD जुनैद नाम का इंटर्न लेके आ चुका हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो इंटर्न बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का इंटर्न चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का, अपनी GF का, आपको किसी भी नाम का इंटर्न चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों से पहले मैं आपको ये बता दूँ, अगर आपको इंटर्न सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, मैं आपको बता दूँगा इंटर्न कैसे सेट कर सकते हो। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या रहेगा, जब हम आपके नाम की वीडियो डालेंगे तो आपकी नोटिफिकेशन शो हो जाएगी। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती तो मैंने डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ जाकर अपने नाम का इंटर्न इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। और अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ हमारी ढेर सारी बात हो सकेगी। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तो तक के टाटा बाय बाय, ख्याल रखो अपना अपनी फैमिली। MD Junaid, please pick up the phone. MD Junaid, please pick up the phone. MD Junaid, please pick up the phone. MD Junaid, please pick up the phone.